तुम्हारे ये विशाल भाई को देखो, यूट्यूबर है। तो ये है भाई का चैनल, आप लोग फुल सपोर्ट करिए, जाके सब्सक्राइब करिए एंड फुल मौज करिए। चलते अभी गैरेज पे। उस दिन गया था गैरेज पे तो हुआ नहीं था, मुझे टाइम नहीं मिल रहा था, तो अभी यहाँ से सीधा गैरेज पे जाएंगे सर्विस सेंटर में। क्योंकि गाड़ी बहुत गंदी चल रही है, बहुत ज़्यादा ही गंदी चल रही है गाड़ी। मज़ा नहीं आ रहा गाड़ी चलाने में, इतनी गंदी चल रही है गाड़ी। अरे चचा, अरे वो चचा जाओगे क्या? अरे भाई वो चचा जाने वाला था, अभी हमारे गाड़ी के सामने आ गया था। एक तो गाड़ी सही नहीं, ऊपर से चचा अपनी गाड़ी के सामने आ रहे, तो चचा तो चले जाएंगे ना फिर। चचा तो हमारे चाचा। तो यहाँ से सीधा इंदिरा नगर सर्विस सेंटर जाएंगे। गाड़ी को एकदम टकाटक फुल फाइनल सही करना है मेरे को। गाड़ी पूरी बोले तो क्लच प्लेट पे भी असर आ गई है शायद। क्लच प्लेट लग रहा है मेरे को, क्लच प्लेट गया है इसका। अभी देखता हूँ जाके वहाँ क्या होगा क्या नहीं होगा। क्लच प्लेट तो पूरा जल गया है ऐसा लग रहा है मेरे को, क्योंकि वो भाग नहीं पा रही, पिकअप नहीं बना रही गाड़ी, तो इसलिए बहुत थोड़ा धीरे धीरे चला रहा हूँ। तेरे सनम मरने देंगे हम आगे जा जिंदगी में। अरे आएंगे सबक लोग, थोड़ा धीरे आएंगे पर आएंगे। जब हम आएंगे ना गर्मी थोड़ी बढ़ जाएगी। क्योंकि हम आएंगे गर्मी के मौसम में ना भाई, तो गर्मी बढ़ेगी ही ना यार। गाड़ी चलाने को मन नहीं कर रहा है, इतना गंदा चल रही है गाड़ी, एकदम पूरा कंटाप हो गई गाड़ी बोले तो। भगाने को गया तो भागी कि नहीं, पूरी गाड़ी जान लगता है गाड़ी की निकल गई है। भगा रहा हूँ तो भाग नहीं रही, तो इससे अच्छा थोड़ा धीरे चलाता हूँ, वरना और गंदी वाली लग जाएगी। तो आए गाइस, हम लोग शोरूम आने के पहले गिर गए। ये देखो टेढ़ी हो गई गाड़ी, ये ब्रेक मारने वाली ये चिटक गई साली। ये देखो कितना गंदा लगा है, बहुत गंदा गिरे अभी हम लोग, मैं और मेरा भांजा। हम लोग का रिएक्शन भी देख सकते हो कितना बुरा लगा है, अभी दिखाता हूँ। हमको ज़्यादा नहीं लगे। ज़्यादा लगा है? सूझ गया है क्या? मुला लो इधर इधर पूरी फट गई। अच्छा हुआ पहना नहीं, इधर से तो लग गई, घुटने छिल गई। ये देख पूरा छिल गया इसकी, वहाँ का गाड़ी से गिर गया। अभी क्या बोलने का था उसको, अब सामने वाला रोड क्रॉस करके आ रहा था, वो चूतिया लौड़े गए ऐसे, एकदम दिखा नहीं उसको, मतलब रॉन्ग साइड में तो जा भी रहा है, अपन जा रहे सीधे रास्ते से, डायरेक्ट उड़ा दिया अपने गाड़ी के सामने आ गया डायरेक्ट। ये कहाँ से लग गया? ये देखो गाड़ी की क्या कंडीशन है, ये सब इधर इधर इधर।
गाइस बहुत गंदी लगी है। यहाँ लग गया, यहाँ लग गया, पूरा छिल गया है। अपने भांजे को तो कुछ नहीं हुआ, पर मुझे थोड़ा बहुत अच्छा हुआ। ये गिलप सिलेप जैकेट विकेट पहना था, पूरा लग गया है। अपनी गाड़ी की भी कंडीशन बहुत गंदी वाली ख़राब, पूरा गंदा हो गया गाड़ी। पूरा सही करना पड़ेगा मेरे को, पूरा गंदा हो गया बिल्कुल एकदम। सामने वाले ने बहुत बुरा तो ऐसा पड़ गया। मैं तो आगे शोरूम ही सही करने को यार। बहुत गंदा हो गया ना सामने। हमारी गाड़ी बस अभी वॉइस के लिए गया है। गाड़ी तो अभी सही होगी, थोड़ा खराब हो गई थी, काटा हो गया, अभी तो बिल्कुल सही हो गया। पर आते आते शोरूम में उसके पहले एक्सीडेंट हो गया था, बहुत बुरा गिर गए थे, पूरे नाक में लग गए, पाँव में सब में लग गई थी। पर अभी सही है, गाड़ी भी हो गई सही है, आदमी भी सही दिख रहा, कोई टेंशन नहीं है। अब ब्लॉग अपना शूट होएगा और आपको नया नया चीज़ दिखने मिलेगी ब्लॉग में। हमारा शॉर्ट भी है, शॉर्ट वीडियो भी डालता हूँ, ऑलरेडी देखो आप, लाइक करो, सब्सक्राइब करो, कमेंट करो। अपनी गाड़ी सही हो गई पूरी, बहुत हो गया, गाड़ी धुल गई। अभी सीधा घर पे निकलेंगे, टकाटक एकदम फाइनल हो गया है। अभी कोई टेंशन नहीं, जो था वो सब क्लियर कर लिया मैंने। तो हम लोग सीधा यहाँ से घर पे जाएंगे।